कभी बेवजह भी खिला दिया करो इन कुत्तों को साहब, इन्हें नहीं पता कि खाने के भी पैसे लगते हैं। मैं भले ही वो काम नहीं करता जिससे खुदा मिले, लेकिन वो काम जरूर करता हूँ जिससे दुआ मिले। इंसानों से ज़्यादा कुत्तों पर भरोसा करो, वो बेवजह किसी पर वार नहीं करते। इंसान का स्वभाव होता है साथ छोड़ना, लेकिन कुत्ता कभी साथ नहीं छोड़ता। कौन कौन कुत्तों को पसंद करता है और कुत्ता पालना किसे पसंद है, कमेंट करके ज़रूर बताना।